हेलो फ्रेंड्स, आपका इस नए वीडियो में स्वागत है। आज हम डाइसेक्ट करने वाले हैं एक ऐसे फ्रूट को जिसके पौधे को सजावटी पौधों के रूप में उगाया जाता है। दोस्तों, इसका वैज्ञानिक नाम है जैट्रोफा पोडोग्रिका हुक, जिसे हम बॉटल यूफोर्बिया या फिर बुडा बेली प्लांट के भी नाम से जानते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसके फल का ऊपरी सतह हटा करके दिखाता हूँ ये भीतर से कैसा दिखता है। इस पौधे की ऊंचाई लगभग 1 मीटर के आसपास ही होती है। आपने इसका फूल देखा जो गहरे लाल या नारंगी रंग का होता है। दोस्तों, मुख्यतः यह अमेरिका में पाया जाने वाला पौधा है, लेकिन इसके बहुत सारे सजावटी उपयोग हैं जिसकी वजह से ये अन्य देशों में भी आपको आसानी से दिख जाएंगे। दोस्तों, हमने एक कैस्टर का सीड भी डाइसेक्ट किया था जो बिल्कुल हूबहू इसी की तरह दिखता था। आप हमारा वो वीडियो भी देख सकते हैं। दाहिनी तरफ ऊपर में आई बटन पे क्लिक करने पे आपको उस वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको एक और सीड को टॉप टू बॉटम डाइसेक्ट करके दिखाता हूँ कि इसके भीतर का नज़ारा कैसा है। दोस्तों, इसके सीड में पॉइजनस केमिकल फाइटोटॉक्सिन और कर्सीन पाया जाता है, जो बिल्कुल कैस्टर के सीड में मिलने वाला रेसिन जैसा ही है। दोस्तों, इस प्लांट को भी बहुत ही अलग अलग तरीकों से यूज में लाया जाता है। इसका इस्तेमाल फर्टिलाइजर्स, डाई मेकिंग और फिश पॉइजन के तौर पे किया जाता है और थोड़े बहुत इसके मेडिसिनल यूजेस भी हैं। चलिए दोस्तों, मैं आपको और लेयर्स हटा करके दिखाता हूँ कि अंदर से ये कैसा दिखता है। दोस्तों, क्या आप देख पा रहे हैं? ये बिल्कुल एक चावल की दाने की तरह दिख रहा है। चलिए मैं इसे भी काट के आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, हम एक सीड को इस तरह काटेंगे कि इसके पॉड को खोलने के बाद हमें इसके 3 सीड्स बिल्कुल क्लियरली दिखें। दोस्तों, अब आप ये देख सकते हैं कि इसके 3 सीड्स डाइसेक्ट किए हुए बिल्कुल क्लियरली विजिबल हैं और आप इसके अंदर के लेयर्स को भी देख सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। दोस्तों, मैं हाफ पॉट से सीड्स निकाल के आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और प्लांट पार्ट्स को डाइसेक्ट करते हुए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। दोस्तों, हमारे इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।